हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे, अगर आपके भी ओप्पो के फ़ोन में जब भी आप किसी के पास कॉल कर रहे हो तो वहाँ पे आपकी आवाज़ ही नहीं जा रही है। तो ऐसे में आपके भी फ़ोन में प्रॉब्लम आ रही है तो ओप्पो के फ़ोन में, तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करेंगे, आज की इस वीडियो में हम आपको यही बताएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं विदाउट टाइम वेस्ट के। तो सबसे पहले फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए होंगे तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो सबसे पहले फ्रेंड्स, आपको अपने ओप्पो की सेटिंग को ओपन कर लेना है। सेटिंग को ओपन करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा ऐप्स का। इसी ऐप्स वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। ऐप्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको मैनेज ऐप या फिर ऐप लिस्ट या फिर ऐप मैनेजमेंट का ऑप्शन आएगा। तो सिंपली आपको उसी पे क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपके अपने ओप्पो के फ़ोन में जितने भी ऐप इंस्टॉल मतलब डाउनलोड होंगे वो सारे के सारे आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पे आपको अपने कॉल डायलर ऐप को ढूंढ लेना है। जिससे भी आप कॉल करते हैं उस ऐप को ढूंढ लेना है। देन उसी पे आपको क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको सबसे पहले तो फोर्स स्टॉप का ऑप्शन मिलेगा। इस पर क्लिक करके देन यहाँ पे आपको ओके कर देना है। देन उसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको सेकंड नंबर पे एक ऑप्शन मिल जाएगा परमिशंस का। तो सिंपली आपको परमिशंस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। देन यहाँ पे आपको अलाउड का ऑप्शन देखने को मिलेगा। थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको नॉट अलाउड का ऑप्शन मिलेगा। तो यहाँ पे आपको जो भी परमिशन नॉट अलाउड में होगा तो सिंपली आपको सबसे पहले तो इसे अलाउ कर देना है। जैसा कि आप देख सकते हैं, मेरा 2 परमिशन जो है नॉट अलाउड में था, तो आपको अलाउ कर देना है सारे परमिशन को। उसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ से आपको एक बार बैक आना है। बैक आने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा स्टोरेज एंड कैचेस का। तो सिंपली आपको इस पर क्लिक करके यहाँ पे सबसे पहले तो आपको क्लियर कैचेस कर देना है। उसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको क्लियर स्टोरेज या फिर क्लियर ऑल डाटा मिलेगा। तो सिंपली आपको इस पर क्लिक करके यहाँ पे आपको डिलीट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इससे आपके ओप्पो के फोन से कोई भी कॉल हिस्ट्री या फिर कोई भी नंबर आपका डिलीट नहीं होगा। उसके बाद यहाँ से पूरा बैक आना है। बैक आने के बाद फ्रेंड्स, एक काम लास्ट करिएगा, आपको अपने पावर बटन को 2 से 3 सेकंड तक प्रेस करके रखिएगा। देन यहाँ पे आपको री स्टार्ट या फिर रीबूट का ऑप्शन मिलेगा। तो एक बार अपने फ़ोन को रीस्टार्ट या फिर रीबूट कर दीजिएगा। इससे क्या होगा फ्रेंड्स, आपके फ़ोन के सिस्टम में जो भी प्रॉब्लम रहेगी 100% फिक्स हो जाएगी और कॉल से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम रहेगा वो 100% फिक्स हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, ये रही छोटी सी जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा।